जोड़ दिया। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। आज के व्लॉग में मैं अपने लैपटॉप को खोलने वाला हूँ और खोल के इसके अंदर हम रैम अपग्रेड करेंगे 8 GB। तो चलो इसको खोलते हैं। तो सबसे पहले मुझे इसके स्क्रू खोलने होंगे, पीछे के जितने भी हैं सारे स्क्रू खोलने हैं। तो सबसे पहले मैं इधर का स्क्रू खोलता हूँ। दो नट निकल गए हैं, अब तीसरे नट की बारी। सारे पेज तो निकल गए हैं। अब आज निकालते हैं हम इसको, डीवीडी को। ये डीवीडी हमारा बाहर आ चुका है। अब खोलते हैं हम लैपटॉप को अपने। गाइस अभी एक नट खुलना बाकी है, जो कि है ये मेन नट। इन्हें खोल लेते हैं, लेकिन ये इससे नहीं खुलेगा। इसके लिए मुझे चाहिए होगा दूसरा ड्राइवर। तो मैं इसके लिए पहले इस बॉक्स के अंदर होगा, देखता हूँ मैं। ऐसे खुलेगा। इसको लगाते हैं इसके अंदर और देन अब खोलते हैं इसे। जी गाइस, इससे नहीं खुलेगा, कोई दूसरा ढूंढना पड़ेगा हमें। इससे तो नहीं खुल रहा है, कुछ दूसरा ढूंढना पड़ेगा। गाइस इससे ट्राई करते हैं, शायद इससे खुल जाए। खुल गया गाइस। लैपटॉप को खोलना है अगर तो थोड़ा सा इस तरीके से यहाँ से ऐसे दबाकर इस तरीके से खोल लेना है। फिर यहाँ से ऐसे देखो, जिस तरीके से मैं ये पकड़ के खींच रहा हूँ, यहाँ से ऐसे खींच के इस तरीके से आपको खोलना है। देखो गाइस, इस तरीके से खोलना है आपको। इस तरीके से धीरे धीरे प्रेस करके खोल लेना है। सो गाइस, आपको इसको प्रेस करके धीरे धीरे इस तरीके से खोलना है, जिस तरीके से मैं खोल रहा हूँ। अगर ना खुले तो थोड़ा आप पेचकस का भी यूज़ कर सकते हो।
बहुत ही ज़्यादा डस्ट है गाइस, देख रहे हो कितना ज़्यादा गंदा हो गया है। ये हमारा लैपटॉप खुल चुका है। इस तरीके से रैम को हमने निकाल लिया बाहर। की रैम है ये, 4 GB की रैम है। अगर आपके पास इस टाइप का ब्रश हो तो इस ब्रश को थोड़ा सा पहले साफ़ कर लेना कपड़े से, और साफ़ करने के बाद इसको हल्के हाथों से साफ़ कर लेना है आपके अपने लैपटॉप को। काफ़ी हल्के हाथों से करना है। चलो साफ़ हो गया है। और ये है अपनी रैम, और मैंने मंगाई है सैमसंग की 8 GB रैम, 1200 मेगाहर्ट्ज़ नहीं 2000 मेगाहर्ट्ज़ की है, ठीक है। सो गाइज़, मैंने जो लैपटॉप के लिए रैम मंगाई थी 8 GB की सैमसंग की, वो आ चुकी है। तो चलो अब उसको हम अपने लैपटॉप के अंदर डालते हैं। सो गाइज़, ये रहा अपना लैपटॉप, इसे खोलते हैं। सो ये रही हमारी रैम, ये है सैमसंग की, ये देखो सैमसंग की है, 8 GB रैम है, ठीक है। और ये मैंने ख़रीदी है 2100 की। तो चलो डालते हैं। मैं इसको डाल रहा हूँ स्लॉट 1 में। अगर आपको रैम खोलना नहीं आता तो आप इसे प्रेस करें, इसको दबा के थोड़ा अपनी तरफ को खींचें, और देन इस तरफ का भी इसको पकड़ के थोड़ा इससे उठा दें, तो ये अपने आप ही ऊपर आ जाएगी, ठीक है। और जब लगाना हो तो इसको ऐसे दबा दो, ये लग जाएगी। और निकालना है तो इधर से थोड़ा सा इधर पुश करेंगे और इधर से अपनी तरफ को, तो ये निकल जाएगी रैम। अब यहाँ पे डालते हैं हम सैमसंग वाली, और डालकर ये ऐसे नीचे वो प्रेस कर देना है, तो ये लग जाएगी। सो गाइस, इसे इस तरीके से आपको बंद कर लेना है। प्रॉपर्टी में जाकर हम चेक करते हैं कि कितना GB रैम है। तो देख सकते हो इंस्टॉल्ड मेमोरी हमारे लैपटॉप के अंदर 12 GB है, ठीक है। स्पीड क्या है इनकी हम चेक कर लेते हैं। ये हमारा मेमोरी। सो गाइस, कुछ इस टाइप का था, हमने प्रोसेसर देखा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना गाइस, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना प्लीज़। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।